सांस लेने के लिए तकलीफ होता है, कफ जाम होता है, खांसी होता है वगैरह वगैरह, ये सब सर्दी। और सुमैया कितने महीने के लिए ऐसा हो रहा था इसका तो अभी फिलहाल पकड़ लीजिए 8-9 महीना, साल भर होने वाला है ऐसा हो रहा है, लेकिन अभी ज़्यादा हो गया। এতিয়া নতুনকৈ এটা ফেক্টৰী হৈছে ইয়াতে, এইটো ফেক্টৰীয়ে মানে একদম মানে ঘৰতো থাকিব নোৱাৰা এনেকুৱা অৱস্থা হৈছে, কালি চালি পৰি মানে খেতিতো নহ'বই, পাণ চান তামোল চব্জি একো নহয়, এইটো কোম্পানীৰ কালি পৰি